फुल जूसी और स्पाइसी किस्म का डोनर ट्राई करना चाहते हो तो पहुंचो डोनर हाउस, जो कि लोकेटेड है फवारा चौक पेशावर में। बीफ को शशके मारते देखकर मेरे मुंह में पानी आया तो मैंने अपना ऑर्डर प्लेस किया। बात यहाँ खत्म नहीं होती, मेकिंग की गेम देखकर आपके भी मुंह में पानी आने वाला है। मोमोज, गार्लिक सॉस, बारबेक्यू सॉस की बारिश देखने के बाद जब मैंने इनके डोनर ट्राई किए तो मुझे बीफ डोनर बहुत पसंद आया। अगर आपने इनके डोनर ट्राई किए हैं तो कमेंट करके बताएं आपको इनका टेस्ट कैसा लगा।